Very good morning to my dear students. First of all, I welcome you into my YouTube channel and Talukdar Maths. Okay. In the last class, I have discussed about the application of integral, where I have discussed about basic concept regarding the particular topic, how to find the area under integration. Okay, how to apply integration to find the area under curve. Okay, that's particular four method I have discussed, and in this four method, what happened? One particular last method, area bounded by two curves, that particular part has been removed from the syllabus of Assam Higher Secondary Education Council, and so we are going to study 70% of the total syllabus. Okay, ये जो chapter है उस chapter में जितना problems है या syllabus है उसका 70% पढ़ेंगे. ऑलमोस्ट 30% हैज़ बिन डिलीटेड. ये जो पार्ट डिलीट किया है ये थोड़ा डिफिकल्ट पार्ट है और डिफिकल्ट प्रॉब्लम वाला पार्ट है, इसीलिए उसको डिलीट किया है. तो इस स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी क्या होगी, आसान होगी ये चैप्टर पढ़ने का. इस चैप्टर में 6 मार्क्स है फॉर CBSE एंड दर इज़ स्टेट बोर्ड एग्जामिनेशंस. 6 मार्क्स क्वेश्चन आस्क्ड फ्रॉम दिस पर्टिकुलर चैप्टर. ओके, तो हम क्या करेंगे, आज कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे. वी आर गोइंग टू डिस्कस फ्यू क्वेश्चंस टुडे, एंड फर्स्ट क्वेश्चन आई हैव टेकन, दैट इज क्वेश्चन इज फाइंड द एरिया एनक्लोज बाय द एलिप्स. दिस एलिप्स इफ आई एम कंसीडरिंग द मेजर एक्सिस एज एक्स एक्सिस, एंड दिस एलिप्स टू टाइप की होती है. मेजर एक्सिस अगर एक्स एक्सिस को उसका शेप ऐसा होता है, इफ द मेजर एक्सिस इज वाई एक्स, इन इट्स शेप विल बी व्हाट लाइक दैट. ओके, shape will be what like that. So here and nothing is mentioned, so that's why I am taking what its shape is as that is like this. Major axis ko x axis choose kiya hai maine, theek hai, is hisab se iska diagram draw kiya. Without drawing the diagram you cannot problem solve the particular problem. That's why you know the shape of ellipse, the shape of circle, and whatever with the other shapes are required accordingly you have to learn it. Okay, aap logon ko seekh jana chahiye. See, in this question you have to find the area enclosed by the ellipse, means this is the area, ye jo ellipse ne cover kiya hai area nikalna hai. We know that we have discussed in the last class that if the power of x is even and power of y is only even, okay, in this case you see the power of x is even and power of y is only even, then the curve is symmetrical about both the axis, or curve is symmetrical in four quadrant mein uska jo shape hai equally distributed rahega. So since this is a power even hai, to area in this first quadrant equal to area in the second quadrant, area in the third quadrant, area in the fourth quadrant will remain same. Since we are going to find the area under the curve, under the ellipse, so if you find the area in the first quadrant and multiplied by 4, then we will get the area, whole area. Okay, theek hai. Now in this part I am taking a small unit dx, breadth liya hai, and along this direction y axis ki direction mein y unit. Okay, then you will get a point here. Okay, so ye length kitna hai dx hai, aur ye breadth kitna hai dx hai, this is length is what y, so area of this small portion, like you consider like as a rectangle. Okay, if you consider it is a rectangle, this is the breadth, this is the length, and what is the area, small area dA equal to what, if your area is small dA, then it is equal to y into dx. Also from the ellipse we know that vertices of the ellipse are what, a0 and minus a0, 0b and 0 minus b. We know that it is, you got in class 11. Okay, these are the vertices of the ellipse. From this information we get that vertices are a0 and minus a0 if it is major axis, and it is then it is minor axis. Okay, and vertices are 0b and 0 minus b. Since we are going to find the area in the first quadrant under the curve and bounded by x axis, so limit kahan se shuru hoga? सिंस दिस इज द ऑरिजिन, लिमिट एक्स का वैल्यू कहाँ से शुरू होगा, जीरो से शुरू होकर कहाँ तक, अप टू ए तक.
तो दिस इज़ द स्मॉल एरिया, उसका अगर एरिया को सम अप करें फ्रॉम हियर टू हियर यू विल गेट होल एरिया इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट एंड दिस होल एरिया इज़ व्हाट एरिया ऑफ द रीजन ओ ए बी ओ एंड टोटल एरिया ऑफ योर इलिप्स इज इक्वल टू 4 इंटू एरिया इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट एंड एरिया इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट इज डिनोटेड बाई वाई डी एक्स समिंग अप फ्रॉम 0 टू ए 0 से ए तक सारी चीज़ सम कर ली. इंटीग्रेशन मीन्स व्हाट सम, जिसको सम करना. ठीक है, तो ये स्मॉल स्मॉल एरिया, जैसे इसे स्मॉल एरिया, अनदर स्मॉल एरिया, अनदर स्मॉल, ऑल स्मॉल एरिया आर एडेड, ऑल आर वाई इंटू डी एक्स अप टू 0 टू ए, यू विल गेट द एरिया इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट. ठीक है, सो व्हाट इज द इन्फॉर्मेशन फ्रॉम द इलिप्स? इट इज द इलिप्स होज सेंटर इज 0 0 विथ मेजर एक्सिस एज एक्स एक्सिस. आई एम कंसीडरिंग मेजर एक्सिस एज व्हाट? एक्स एक्सिस. दिस इज द मेजर एक्सिस एंड द इलिप्स इज सिमेट्रिकल अबाउट बोथ द एक्सिस. सो वी कैन राइट होल एरिया ऑफ द इलिप्स इक्वल टू 4 इंटू एरिया इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट. एंड फर्स्ट क्वाड्रेंट में एरिया क्या है? 0 टू ए वाई डी एक्स. वाई कहाँ से आएगा? वाई विल बी कैलकुलेटेड फ्रॉम द कर्व. कर्व से हम क्या करेंगे? इक्वेशन ऑफ द कर्व से क्या करेंगे? वाई हम निकालेंगे. वी विल फाइंड द वैल्यू ऑफ वाई फ्रॉम द कर्व. ठीक है, सो दिस इज द बेसिक आइडिया ऑफ सॉल्विंग द पर्टिकुलर क्वेश्चन. ओके, नाउ फ्रॉम द कर्व व्हाट वी विल गेट? Since x square by a square plus y square by b square equal to what? 1. So we can write y square by b square equal to 1 minus x square by a square. Okay. From here you take LCM, it will be a square minus what? X square. Okay. The figure is not required now. Figure is not required. Then what happen? You can get from here y square equal to ये जो b square है नीचे, ये multiply होगा, cross होके multiply होके क्या होगा? b square by a square into a square minus x square. So if you take y equal to square root लेंगे तो b by a into root over a square minus x square. I am taking positive square root because आवर एरिया वी आर गोइंग टू फाइंड इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट. फर्स्ट क्वाड्रेंट को लिया था, इसका वैल्यू निकाल रहे तो ये वाई कहाँ से है? फर्स्ट क्वाड्रेंट से. दिस इज द एरिया इन द फर्स्ट क्वाड्रेंट. सो वाई लाइज इन द वाई. वाई इज व्हाट? वाई कोऑर्डिनेट. सो पॉइंट विल बी लाइज इन फर्स्ट क्वाड्रेंट. दैट्स व्हाई आई एम टेकिंग वाई. सो इसमें लिख सकते हो वाई पॉजिटिव. ठीक है, सो रिप्लेसिंग दिस वाई हियर, देयरफॉर दिस इज योर नंबर वन रिलेशन. Therefore, one implies area equal to square area equal to what? 4 into 0 to a. What is y? Y equal to what? B by a into root over a square minus x square into dx. Okay? Now, b by a is a constant. You can write 4b divided by a. Integration 0 to a root over what? A square minus x square dx. Clear? And it is very clear that it is nothing but a standard result. I have given to you already. What is the standard result? Formula kya tha? X by 2 into root over a square minus x square plus a square by 2 into sine inverse x by a. This is the formula of this expansion of this integral, okay? Limit a 0 to a. Now our job is to put the limit only, okay? If we put upper limit is a by 2, and if you put here a square minus a square 0 hoga. That means upper limit kya ho raha hai? Ye part mein 0 ho raha hai. Is part mein kya ho raha hai? ए स्क्वायर बाई टू तो है, साइन इनवर्स ए बाई ए होगा कि नहीं? तो क्या होगा? साइन इनवर्स 1 होगा. आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग.
माइनस लोअर लिमिट पुट करें, जीरो पुट करें तो ये तो जीरो है, जीरो इंटू एनी थिंग जीरो, सो दिस पार्ट इज जीरो एंड इफ यू पुट जीरो हियर इट विल बी जीरो बाई ए, साइन इन बार जीरो बाई ए मीन साइन इन बार जीरो, साइन इन बार जीरो क्या होता है, जीरो होता है, अल्टीमेटली ये रिजल्ट जीरो होगा, नो नीड टू राइट, ओके। सो इफ यू गो फॉर वन मोर स्टेप इट विल बी ए स्क्वायर बाई टू इंटू ए स्क्वायर बाई टू, साइन इन वर्स वन इज वाट पाई बाई टू, ओके, एंड इफ यू कैंसल दिस वन विद दिस, टू इथ कैंसल विद दिस, देन फाइनली वाट वी गेट, दिस टू इथ कैंसल विद दिस एंड इट विल बी पाई इंटू ए इंटू बी, ओके। फ्रॉम दिस पर्टिकुलर रिजल्ट वाट वी गेट अल्टीमेटली, द एरिया ऑफ द इलिप्स इज वाट पाई इंटू ए वी, पाई इंटू वाट ए वी, वाट इज द इलिप्स, इलिप्स इज वाट, दिस इज योर इलिप्स, ओके, दिस इज कॉल्ड मेजर एक्सिस, एंड लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस इज वाट ट्वाइस ए, एंड दिस इज वाट माइनर एक्सिस, इट इज लेंथ इज वाट ट्वाइस बी, एंड दिस फ्रॉम हियर टू हियर इट इज कॉल्ड सेमी मेजर एक्सिस, इट इज कॉल्ड वाट, सेमी मेजर एक्सिस, दिस इज कॉल्ड this from this, from this point to this point is called semi major axis, length is small a, and from this point to that point it is called semi minor axis, its length is equal to what, b, okay, length of the major axis is twice a, semi major axis ka length kitna hai, a hai, minor axis ka length kitna hai, twice b, semi minor axis ka length kitna hai, a ho, b hoga, theek hai, so finally what is the area, area of a ellipse can be calculated pi into length of semi major axis into length of semi major axis into length of semi minor axis. So if I say what is the area, x square by 2 square plus y square by 3 square equal to 1, what is the area of this bounded by this ellipse, to kya hoga isme 2 semi major minor axis ye hoga 2 into 3 इक्वल टू वाट सिक्स पाई, साथ मल्टीप्लाई होगा तो सिक्स पाई, आंसर क्या है सिक्स पाई, तो आप शॉर्टकट मेथड क्वेश्चन देख के आप आंसर निकाल सकते हो, ओके। I hope you are understanding the class. The next question I proceed. A very important and interesting question which may be asked. The question is find the area find the area between the car x square plus y square equal to 32 and the line y equal to x in the first quadrant. You have to find the area between the curve and the line, and what type of curve you have to find, the curve you have to find in the first quadrant, region in the first quadrant. First quadrant mein jo region hai, us region mein aapko kya karna hai, area nikalna hai. So without knowing the graph or diagram, you cannot identify. So first of all, you must know about what is the equations are. X square plus y square is equal to what? 32. 32 can be written as what? 4 into root 2 whole square. Okay?
I can write this. So ultimately x square plus a y square is equal to a square type. So this type of circle are the circle with center at origin and radius 4 root 2. Its center is origin and radius 4 root 2. Okay? And the line is y equal to x. Now what type of line it is? Okay? So many information you have to know. First I about line ke bare mein thoda sa discuss kar le. We know the line, suppose y equal to mx plus c. This is called y equal to what? Mx plus c line. What is m? M is called slope. M is what? Tan theta. M equal to what? Tan theta, slope of the line. And this distance is called what? C unit. That means this line is called slope intercept form. Intercept y axis mein kitna hai? C hai. And what is the slope? M equal to what? Tan theta. If c equal to 0, what happen? C agar 0 ho jaye, that means y intercept kya hoga? Khatam ho jayegi. Lekin slope same hai, to equation kaisa hoga? This type of equation hoga. Understood? So y equal to mx, the equation line passing through the what? Origin. Since c equal to 0, so it will be passing through the, aisa ho sakta hai ya aisa ho sakta hai, koi bhi. It will be representing a line, what? Depending on different slope, it will passing through the what? Origin. It will passing through what? Origin. Okay. Understood. Now, here is the line is y equal to what? X. The line is what? Y equal to x. Y equal to x means you can say 1 into x. So here tan theta equal to what? M equal to tan theta, right? Tan theta equal to what? 1, and theta equal to what? 45 degree. Okay, that means this particular line y equal to x makes an angle 45 degree with the positive direction of x-axis. Okay, so your line kya hoga? Ye line aisa hoga, 45 degree angle karega. And it will be bisecting what? First quadrant and third quadrant. The line ka jo figure hoga, jo line draw karenge, what will be the line? It will be a line bisecting first quadrant as well as what? थर्ड क्वाड्रेंट. ठीक है, तो हमारा लाइन ऐसा होगा. नाउ व्हाट इज द सर्कल? सर्कल क्या होगा? देखो सर्कल क्या है, इट रेडियस सेंटर इज 0 0 एंड रेडियस 4 root 2. इट इज ऑफ द टाइप एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू व्हाट? ए स्क्वायर. तो दिस टाइप ऑफ इक्वेशन ऑफ द सर्कल, ये इसमें क्या इन्फॉर्मेशन होती है? इट इज़ ए सर्कल विथ सेंटर 0 0 एंड रेडियस ए. तो उसका इक्वेशन क्या होगा? ऐसा कुछ होगा. अंडरस्टूड? समझ में आ रहा है? दिस इज कॉल व्हाट? एक्स एक्सिस, एक्स एक्स दैट, दिस इज वाई, वाई डैश, दिस इज ऑरिजिन, दिस इज द लाइन, लाइन वाई इक्वल टू व्हाट? एक्स. एंड दिस इज द इक्वेशन ऑफ द सर्कल, एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू व्हाट? 4 root 2 होल स्क्वायर. आई होप यू अंडरस्टैंड. ठीक है, what is the question now? Find the area between the curve. ये curve और line के बीच में area निकालना है in the first quadrant. In the what? First quadrant. Okay, this is your line, this is your line. Okay, and this line and curve के बीच में area निकालना, that means we have to find this area. Okay, we have to find this area. ये area निकालना है. If we consider that the area bounded by x-axis. और अगर हमें area bounded by y-axis चाहिए तो we are to find this area. Area line and the curve. ये with bounded by what? y-axis. y-axis के साथ bound करेगा तो ये area है, x-axis के साथ bound करेगा तो ये area. दोनों area क्या होगा? Same होगा, क्योंकि वो bisecting हो गया ना, ये bisect कर दिया है, तो दोनों area क्या होगा? Same होगा. तो कोई problem नहीं है. तो हमें क्या करें, दिस ये एरो मार्क क्या करो. ठीक है, सो इसमें x, सिंस y इक्वल टू x, कट द कार्व एट दिस पॉइंट. तो
सॉल्विंग दिस एंड दिस व्हाट वी विल गेट, वी विल गेट देयर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, जो इसमें भी काट किया है इसमें भी काट किया है, ठीक है, तो दो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिलेगी हमें। ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन का मतलब नहीं, आवर मेन पॉइंट इज दिस वन। सो सिंस यू सी वी डिवाइड, जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है उसमें क्या किया, मैंने एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ किया, एंड वर्टिकल लाइन ड्रॉ करने के बाद दिस इज द एरिया, ये एरिया जो है रेक्टेंगुलर ट्राइंगुलर टाइप एरिया है, दिस ट्राइंगुलर एरिया इज बाउंडेड बाई लाइन एन एक्स एक्सिस फ्रॉम दिस पॉइंट टू दैट पॉइंट। समझने की कोशिश करो, इसमें पॉइंट क्या है, जीरो है, फ्रॉम दिस पॉइंट टू दैट पॉइंट, एंड दिस पोर्शन स्मॉल पोर्शन एरिया इज द एरिया बाउंडेड बाई वाट, अगेन एक्स एक्सिस, ये एक्स एक्सिस का पार्ट है, अगेन एक्स एक्सिस एंड द कार। इसीलिए मैंने बीच में एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ किया, ड्रॉ करने के बाद व्हाट हैपेंड, वी हैव डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स एंड फर्स्ट पार्ट इज बाउंडेड बाय द लाइन, सेकंड पार्ट इज बाउंडेड बाय द सर्कल, सर्कल और सर्कल का जो कर्व है वो कर्व पार्ट से हो रहा है, इसीलिए आप ये दोनों को डिस्टिंक्शन करना पड़ा। समझ में आ रहा है? सो सिंस वी नो आवर पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट इज व्हाट, वी मस्ट नो अबाउट दिस पॉइंट क्या होगा, आपको पता है, बिकॉज दिस इज व्हाट रेडियस ना, बिकॉज इट इज सर्कल, इट दिस इज द रेडियस, दैट मीन्स फ्रॉम ओरिजिन टू दिस पॉइंट लेंथ कितना होगा, रेडियस होगा, रेडियस कितना है, 4 into root 2। सो ए पॉइंट अगर सपोज में ए, इफ आई सपोज दैट इज ए, व्हाट इज द कोऑर्डिनेट ऑफ दिस पॉइंट, एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, 4 root 2, एंड वाई कोऑर्डिनेट इज व्हाट, 0। आई होप यू अंडरस्टैंड, ओके। सो फ्रॉम दिस पॉइंट टू दैट पॉइंट, दिस इज ओरिजिन, एक्स का वैल्यू 0 है, इसमें एक्स का वैल्यू क्या है, 4 root 2 है, अंडरस्टूड, बट वी डू नॉट नो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एक्स। इफ वी नो द कोऑर्डिनेट ऑफ दिस पॉइंट, अगर इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट मिले, जैसे सपोज 2 3, तो क्या होगा, एक्स का वैल्यू क्या होगा, इसमें 2 होगा, दिस इज एक्स, दिस इज वाई। सो आवर जॉब इज टू फाइंड द पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन फर्स्ट, पहले क्या करें, दोनों का इंटरसेक्शन निकाले, इसके बाद वो पॉइंट निकाले, इसके बाद उस पॉइंट तक एक्स का वैल्यू निकल जाएगी, देन हम क्या करेंगे, वहाँ से वहाँ तक एक लिमिट लेंगे बाई बाउंडिंग बाई बाउंडेड बाई एक्स एक्सिस एंड द दिस लाइन, ओके, वाई इक्वल टू वाई, वाई का वैल्यू क्या होगा, एक्स पुट कर देंगे, एंड फ्रॉम दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट अनदर इंटीग्रल होगा बाउंडेड बाई वाट, दिस पर्टिकुलर का। समझ में आ रहा है? सो नेम इट, दिस इज ऑरिजिन, दिस इज ए, दिस इज बी, and this is suppose something m, something what m, हमें m में x का वैल्यू क्या है वो निकालना ज़रूरी है। also if we know the coordinate of b automatically we get om equal to what, x coordinate, तो हमें मिल जाएगी m में क्या है x। so this is equation number 1, this is equation number 2, solving the equation 1 and 2, dono solve kare, kaise solve karenge, putting y equal to x here, theek hai, to ye x square to hai, if we put y equal to x from here it will be x square and it is what, right hand side is 32, so from here we can get 2x square equal to what, 32, and from here you get x square equal to what, 16, or x equal to what, plus minus 4, okay, minus 4 कहाँ होगा, इसमें एक पॉइंट आएगा, उस कोऑर्डिनेट में माइनस होगा, ठीक है, अंडरस्टूड। सो ये m में x क्या होगा, x equal to what, इसमें क्या होगा, x का वैल्यू क्या होगा, 4 होगा, इधर 4 होगा, इधर भी 4 होगा, ठीक है, वन एक्स कोऑर्डिनेट इज 4, अनदर एक्स कोऑर्डिनेट इज वॉट, -4, एंड फाइनली वी गेट वन पॉइंट हीयर, अनदर पॉइंट विल बी हीयर। सो आवर इंटरेस्ट इज नॉट दिस, मुझे ये नहीं चाहिए, सो दिस इज सफिशियंट, और हमें x निकाल दिया तो हमें y निकालने का कोई ज़रूरत नहीं है। नाउ टू फाइंड द एरिया, required area is equal to
रिक्वायर्ड एरिया कहाँ निकालना है? फर्स्ट क्वाड्रेंट में. रिक्वायर्ड एरिया इज इक्वल टू एरिया ऑफ द रीजन. रीजन क्या है? होल रीजन. ओ ए बी ओ, ओ ए बी ओ इज इक्वल टू दिस एरिया इज डिवाइडेड इन टू पार्ट. वन इज ओ एम बी ओ, ओ एम बी ओ प्लस अनदर एरिया इज वॉट? एम ए बी एम, एम ए बी एम क्लोज करना पड़ता है. इसीलिए मैंने वहाँ से शुरू की, एम से शुरू की, फिर एम ए गए, फिर यहाँ गए, फिर यहाँ आ गया, तो क्लोज हो गया. दैट मीन दिस पर्टिकुलर एरिया इज बाउंडेड बाई वाट? एक्स एक्सिस एंड द कर्व फ्रॉम दिस पॉइंट टू दैट पॉइंट. इस पॉइंट में एक्स का वैल्यू क्या है? फोर है. इस पॉइंट में एक्स का वैल्यू क्या है? फोर इंटू रूट टू. नाउ वॉट इज द एरिया ओ एम बी ओ? ओ एम बी ओ, ओ एम बी ओ इज द एरिया बाउंडेड बाई एक्स एक्सिस एंड दिस लाइन फ्रॉम एक्स इक्वल टू जीरो टू एक्स इज इक्वल टू वाट? फोर. इसमें फोर मिला है, ठीक है. सो यू कैन राइट इंटीग्रेशन जीरो टू फोर. और बाउंडेड बाई जब एक्स एक्सिस होता है तो फॉर्मूला क्या है? वाई डी एक्स, वाई डी एक्स, ठीक है. नेक्स्ट क्या है? वहाँ से वहाँ तक एम से लोअर लिमिट क्या है? फोर है. अपर लिमिट इज वाट? फोर रूट टू. अगेन फॉर्मूला इज वाई डी एक्स, ठीक है. तो इसमें क्या है, आपको ये वाई और ये वाई में डिफरेंस है. दिस वाई विल कम फ्रॉम द लाइन एंड दिस वाई विल कम फ्रॉम द वाट? सर्कल. इसमें आएगा, ठीक है. तो हमें जब प्रॉब्लम करेंगे डायरेक्ट लिखना पड़ेगा. दिस इज वाट? जीरो टू फोर. ओके, इन द नेक्स्ट स्टेप नेक्स्ट स्टेप इज 0 टू 4 फ्रॉम द लाइन बाउंडेड बाय दिस लाइन. इसमें y क्या है? x है. तो पुट द वैल्यू ऑफ y एज x, x dx. एंड फ्रॉम 4 टू 2, 4 रूट 2, इसमें क्या होगा? x क्या होगा? एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू वाट? 4 रूट 2 होल स्क्वायर माइनस y स्क्वायर. ओके, एंड देन फ्रॉम हियर यू कैन राइट x इक्वल टू वाट? रूट ओवर 4 रूट 2 होल स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर. ओके, तो इसमें क्या आएगा? एक्स इज इक्वल टू वाट? रूट ओवर 4 रूट 2 होल स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर इंटू डी एक्स. एम सो नॉट ए वाई निकालना, एम सॉरी सॉरी हियर. सो इसमें क्या आना चाहिए? एक्स आवर इक्वेशन इज वाट? एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इक्वल टू 4 रूट 2 होल स्क्वायर. We need what? Y. So y square equal to what? 4 root 2 whole square minus x square. Then what is y? Y equal to root over 4 root 2 whole square minus what? X square. ठीक है. तो हमें क्या हो गया? ये y है. तो replace करो उसको. It is equal to what? 4 root 2 whole square माइनस वाट एक्स स्क्वायर. ठीक है, आप लोगों को समझ में आ रहा है. उसमें थोड़ा सा डिस्टिंक्शन करो. ये एक अलग एरिया है एंड ये एक अलग एरिया है. ठीक है, दिस इज द पर्टिकुलर एरिया यू आर टू फाइंड बाउंडेड बाय द लाइन एंड द कर्व सर्कल अलोंग वाट? वाई एक्स एक्सिस. अगर वाई एक्सिस लेता तो ये एरिया निकालता. तो हमें ईजी है एक्स एक्सिस निकालना, इसीलिए एक्स एक्सिस चूज किया है. ठीक है, आई होप यू अंडरस्टैंड दिस पार्ट. कि दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. वो दिस वाई रिप्रेजेंट ए पर्टिकुलर कर्व, दिस वाई रिप्रेजेंट अनदर कर्व. ओके, बोथ आर नॉट सेम. फॉर्मूला आर सेम बट रिप्रेजेंटेशन आर डिफरेंट. ओके, एंड वाई दिस प्लस दिस? आई होप यू अंडरस्टैंड. दिस एरिया प्लस दिस एरिया इज इक्वल टू टोटल एरिया. ओके, नाउ परफॉर्म द इंटीग्रेशन. तो इंटीग्रेशन में आ गया, अभी इंटीग्रेशन करना है. So this is what x square by 2 limit what 0 to 4 and ये formula क्या है? root over a square minus x square. तो formula क्या है? x by 2 into root over a square minus x square. इसका square क्या है? 32.
प्लस ए स्क्वायर बाई टू, ए स्क्वायर मीन्स वॉट 32 बाई टू इंटू साइन इनवर्स एक्स बाई ए, एक्स बाई ए मीन्स वॉट 4√2। ओके लिमिट इज वॉट 4 to 4√2। सो वेरी वेरी केयरफुल वेन एवर यू आर गोइंग टू पुट द लिमिट। इसमें क्या हाफ बार आएगा, अपर लिमिट इज वॉट 4 square मीन्स वॉट 16, तो लोअर लिमिट 0 होगा। नाउ पुट द अपर लिमिट हियर, इफ यू पुट अपर लिमिट हियर 4√2 होल स्क्वायर क्या होगा, 32 होगा, अल्टीमेटली 0 हो जाएगी। इफ अपर लिमिट पुट करो इसमें, इसमें वैल्यू क्या है 0 प्लस 32/2 क्या है 16। ओके 32/2 इज वॉट 16, साइन इनवर्स एक्स का वैल्यू 4√2 पुट करो तो क्या होगा, कैंसिल हो गया, क्या होगा 1 होगा। समझ में आ रहा है, फिगर इज नॉट रिक्वायर्ड नाउ। माइनस लोअर लिमिट क्या है 4 है, लोअर लिमिट इज व्हाट 4, पुटिंग द लोअर लिमिट हियर व्हाट यू गेट, यू थोड़ा सा कैलकुलेशन चाहिए, 4/2 क्या होगा 2, थोड़ा एक्स्ट्रा जगह में कर ले, दिस इज व्हाट 4/2 2, इसमें 4 पुट करें 4 square होगा, 32 - 16 क्या होगा 16 होगा, रूट ओवर 16 इज व्हाट 4, तो 2 × 4/2 × 4 तो अल्टीमेटली 2 × 4 क्या होगा 8 होगा। हम डायरेक्ट लिख रहा हूँ मैं, प्लस इसमें पुट करें तो क्या होगा 32/2 इज व्हाट 16 साइन इनवर्स। ओके इफ आई रिप्लेस बाय एक्स बाय 4 कैंसिल हो गया, क्या होगा साइन इनवर्स हाफ। आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग। ठीक है तो इसमें क्या होगा 8 - 16 साइन इनवर्स 1 क्या है 16 × sin inverse 1 मीन्स व्हाट 5/2 -8 - 16 साइन इनवर्स, आई एम सॉरी हेयर साइन इनवर्स 2 times हो गया 16। ओके 16 × sin inverse 1/2, साइन इनवर्स हाफ कितना होता है, साइन इनवर्स हाफ इक्वल टू व्हाट 5/6। ओके दिस 8 एंड दैट 8 माइनस माइनस से क्या होगा प्लस होगा 16 होगा एंड इट विल बी 2 × 16 ये क्या होगा 8π और इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन करें 3 होगा ये क्या होगा आई एम सॉरी इसमें 1/√2 होना चाहिए। ठीक है थोड़ा सा गलती हो गया 1/√2 π/4 होगा। ठीक इट विल बी व्हाट π/4 साइन इनवर्स 1/√2 इज इक्वल टू व्हाट π/4 4 तो कैंसिल होकर क्या होगा 4π होगा। ठीक है और इसके बाद 8π - 4π = 16 - 4π समथिंग रॉन्ग आई हैव डन, माइनस से माइनस से कुछ प्लस होना चाहिए। और इसमें प्लस है आई एम रॉन्ग है, दिस इज प्लस दिस इज प्लस दिस इज प्लस सो 8 क्या होगा दिस 8 एंड दिस 8 विल बी कैंसिल नाउ सो फाइनली योर आंसर इज व्हाट, आंसर इज व्हाट 4π। ठीक है सो दिस वे यू कैन सॉल्व दिस पर्टिकुलर इंटीग्रल। सो इस टाइप के इंटीग्रल में क्या होगा लिमिट पुट करना बहुत ही केयरफुल होना चाहिए, वेन एवर यू आर गोइंग टू पुट द लिमिट वेरी वेरी केयरफुल एंड मैक्सिमम ऑफ द स्टूडेंट्स आर गोइंग टू डू मिस्टेक इन दिस पर्टिकुलर पार्ट। एंड जो कर्व ट्रेसिंग है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सर्कल कैसे ड्रॉ करो, कौन सा पार्ट आपके क्वेश्चन में डिमांड है वो पार्ट को निकालना है। अगर इस पार्ट में दो कर्व लाइन और कर्व दोनों क्या है एक साथ है तो लाइन के अंडर कितना कर्व है कितना एरिया है और कर्व के अंडर कितना एरिया है वो दोनों को डिस्टिंक्शन करना पड़ेगा और इसके बाद दो पर्टिकुलर एरिया निकाल के टोटल एरिया निकालना पड़ेगा। ठीक है इसके बाद तो इंटीग्रेशन है, ये इंटीग्रेशन आप लोगों को करना पड़ेगा, आई होप यू विल डू इट। ओके आपको सिर्फ लिमिट जब पुट करेंगे उस टाइम पे थोड़ा सा केयरफुल होना चाहिए, जैसे मैंने प्लस के जगह में माइनस लिख दिया दैट टाइप ऑफ मिस्टेक मे बी यू विल डू इन एग्जामिनेशन। ओके सो बी केयरफुल, सो दिस इज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, प्लीज़ गो थ्रू द क्वेश्चंस, अंडरस्टैंड द कर्व एंड देन
what is the integral, how I perform the integral, please try to understand, okay? ब्लैकबोर्ड पूरा ख़राब हो गया है. वेरी डिफ़िकल्ट टू टेक क्लास इन दिस टाइप ऑफ ब्लैकबोर्ड. ग्रीन बोर्ड काफ़ी ख़राब हो गया है. सो आई हैव सॉल्व टू क्वेश्चंस टुडे एंड लॉट्स ऑफ टाइम ऑलरेडी कंज्यूम. ओके, सो अनदर वीडियो क्लास आई विल डू एंड I will create another video class on this particular topic and share with you, okay? So, this is the particular two questions I have solved to you, and from these two questions you can understand how to find the area between line and a curve. Because आपका जो between two curves वाला जो area है वो syllabus से हटाया गया है, इसीलिए line and curve के अंदर जो area है वो आप लोगों को करना है, ठीक है? थोड़ा सा एक चीज़ खाली डिस्कस करूँगा, इसके बाद आई एम गोइंग टू फिनिश द क्लास, ठीक है? आई ऑलरेडी डिस्कस यू वाई इक्वल टू एम एक्स. वाई इक्वल टू एम एक्स, इसमें एम क्या है? एम मे बी ग्रेटर देन वन, एम मे बी लेस देन वन, एंड एम इक्वल टू वन. हो सकता है कि नहीं? एम इज़ ए रियल नंबर, ओके? सो इफ एम इक्वल टू वन देन द लाइन इज बाइसेक्टिंग फर्स्ट क्वाड्रेंट एंड सेकेंड क्वाड्रेंट. इसमें थीटा इक्वल टू व्हाट? 45 डिग्री होगा. नाउ एम ग्रेटर देन वन, एम ग्रेटर देन वन मीन्स व्हाट? डेफिनेटली टेन थीटा इज ग्रेटर देन वन, मीन्स थीटा इक्वल टू थीटा इज ग्रेटर देन व्हाट? 45 डिग्री. थीटा इज ग्रेटर देन व्हाट? 45 डिग्री. तो एम ग्रेटर देन वन का मतलब है एम क्या होना, क्या होगा? 2 हो सकता है, 3 हो सकता है, 4 हो सकता है. लाइक वाई इक्वल टू 2x, y equal to what? 3x, y equal to what? 4x, okay? In such type of equations, what is that particular, that is a graph of the particular line? Line ka graph kya hoga? Y equal to x line kya hai? Bisecting karega. But when m greater than 1, theta kya hoga? 45 degree se bada hoga. To line aisa hoga. Aisa hoga. Y equal to 2x, y equal to 3x, y equal to 4x. जितना ये मल्टीपल ऑफ एक्स विल बी इंक्रीज देन लाइन विल बी टूवर्ड्स व्हाट? वाई एक्सिस. इतना है, वाई एक्सिस नज़दीक जाएगा, ठीक है? ये समझना ज़रूरी है. नाउ इफ एम लेस देन वन मीन्स टेन थीटा लेस देन वन मीन्स थीटा इज लेस देन व्हाट? 45 डिग्री. थीटा इज लेस देन व्हाट? 45 डिग्री. दिस इज द बेस लाइन. वाई इक्वल टू एक्स द मिडिल लाइन, ओके? इफ multiple of x are integral number, multiple of x are what? Integral number, when greater than 1 से बड़ा है, then line will be towards y-axis. y-axis middle से y-axis की नज़दीक हमें क्या करना है? Line draw करना है. And if suppose we get y equal to half x, y equal to what? Something 1 by root 3x, ठीक है? ऐसा कुछ है. तो दिस 1/√3 एंड हाफ आर व्हाट? बोथ आर व्हाट? लेस देन व्हाट? 1. एंड देयरफॉर ये लाइन क्या होगा? 45 डिग्री. एंगल क्या होगा? एंगल छोटा होगा. तो लाइन ऐसा होगा, या लाइन ऐसा होगा, सॉरी, लाइन ऐसा होगा, ठीक है? दिस टाइप ऑफ लाइन कैन बी ड्रोन. दैट मीन्स मिडिल्स जो वाला लाइन y इक्वल टू x है, दिस इज द y इक्वल टू x लाइन, ओके? ये y इक्वल टू x लाइन से क्या होगा? नीचे होगा, एंड टुवर्ड्स व्हाट एक्स एक्सिस होगा. तो वेन एवर यू आर गोइंग टू ड्रॉ द ग्राफ यू हैव टू रिमेंबर दिस थिंग, ओके? सपोज इफ आई से फाइंड ड्रॉ द ग्राफ ऑफ वाई इक्वल टू व्हाट? एक्स इक्वल टू व्हाट? रूट थ्री वाट. ये लाइन दिया है, एक्स इक्वल टू रूट थ्री वाई. सो उसको क्या लिख सकता हूँ? वाई इक्वल टू व्हाट? 1/√3x. यानी ये लाइन कैसे होगा? तो लाइन विल बी ये तो मिडिल लाइन है, ठीक है?
तो ये लाइन ऐसा कुछ होगा, इट विल बी लाइक दैट टुवर्ड्स व्हाट एक्स एक्सिस, 45 डिग्री से कम एंगल होगा, ठीक है। एंड इफ सपोज वाई इक्वल टू रूट थ्री एक्स, ऐसा हो जाता, रूट थ्री इज ए नंबर ग्रेटर देन वन, रूट थ्री इज व्हाट ग्रेटर देन वन, ये रूट थ्री के लिए टेन थीटा क्या होगा, टेन थीटा इज इक्वल टू व्हाट रूट थ्री एंड थीटा इक्वल टू व्हाट 60 डिग्री, ओके। तो लाइन कैसे होगा, ये विद इन लाइन 45 डिग्री है, तो लाइन ऐसा होगा, समझ में आ रहा है। तो आपको ये समझना बहुत ज़रूरी है। सो रिगार्डिंग दिस देर विल बी सम क्वेश्चंस, आई विल सॉल्व वन टू क्वेश्चंस नेक्स्ट क्लास बाय यूजिंग दिस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट, ओके। सो ग्राफ ड्रॉ करना काफ़ी इम्पॉर्टेंट है, और ग्राफ ड्रॉ करने के लिए ये सारे कॉन्सेप्ट बहुत ज़रूरी है। इट विल रिक्वायर्ड ऑल्सो इन लिनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम वेयर वी आर गोइंग टू ड्रॉ सच टाइप ऑफ लाइन्स, ओके, इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ओके। तो आई होप यू अंडरस्टैंड, आई हैव सॉल्व टू क्वेश्चन टुडे एंड आई एम नॉट गिविंग मच स्पीड बिकॉज योर अंडरस्टैंडिंग इज इम्पॉर्टेंट एंड इफ यू वॉन्ट्स अंडरस्टैंड and you can solve many questions very easily and there will be no doubt for you, okay. And since the blackboard is not okay today, so that's why I'm not continuing my class, okay. And in the next video class I'll do more problems regarding this particular chapter, okay. I hope you understand. The second question is something little difficult, but try to concentrate and understand the particular concept behind this, okay. How I have find the point of intersection, why point of intersection is required, and how the total area is divided into two part, one is underlined, another is carved. So ये सारी चीज़ अगर समझ में आ जाए तो आप आगे जाके जो प्रॉब्लम करेंगे ये आपके लिए बहुत आसान होगा, ओके। सो थैंक यू, ऑल द बेस्ट एंड हैव ए गुड डे अहेड।